दोस्तों मेरे पास एवेंजर है, एवेंजर 200 है। इसमें किक नहीं आया हुआ है, किक नहीं रहता इसमें। तो ये गाड़ी में जैसे फट फुट करके आवाज़ आता था इसमें गाड़ी में, तो सब बहुत दिन से प्रॉब्लम गाड़ी के अंदर हो रहा था। तो ये प्रॉब्लम मैंने गाड़ी के अंदर भी सॉल्व कर चुका हूँ। और इसमें क्या क्या एक फट फुट करने का जो प्रॉब्लम था, क्या क्या हम लोगों ने चेंज किया और क्या क्या चेंज करके चेक किए और क्या गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम था, वो वीडियो के अंदर आपको बताऊँगा। फर्स्ट नंबर आप देख लीजिए, ये मैंने वायरिंग की भी चेंज किया हूँ। कस्टमर ने बोला भाई जो चीज़ तकलीफ़ रहेगा वो सब पूरा दूर से करो। देखो वायरिंग भी चेंज हुआ है, एक कार्बोरेटर भी चेंज हो गया हुआ था, प्लग का जो कॉइल आता है दोनों वो भी चेंज हो चुका था, और दोनों स्पार्क प्लग भी चेंज हो गया था। इंजन से समझ लो इंजन है, और एक चेसी जैसे किधर भी चेसी में अर्थिंग लगाए थे, उससे भी प्रॉब्लम नहीं हो दूर ही नहीं हो रहा था फट फुट आवाज़। और इंजन कभी फास्ट हो रहा था, कभी स्लो हो रहा था गाड़ी के अंदर ये। और इसका जो ऑन ऑफ बटन होता है जिससे राइट साइड का, वो भी नया डाल चुका हूँ, आपको दिखा दे रहा हूँ अभी। ये देखिए, ये भी नया डाल चुके हुए हैं। तभी भी गाड़ी का जो फट फुट आवाज़ है वो नहीं जा रहा था, और इंजन जो एकदम फास्ट और स्लो हो रहा था वो भी नहीं जा रहा था। अभी उसमें आपको नहीं दिखाया था, तो अभी इसमें आपको स्टार्ट करके गाड़ी को दिखा दे रहा हूँ मैं अभी। ये देखिए, गाड़ी एकदम जैसे स्टार्ट करते थे पहले एकदम फास्ट होकर स्लो होता था, फट फुट करके आवाज़ आता था। अब ये गाड़ी के अंदर आवाज़ कुछ भी नहीं आ रहा। इसका जो CDI होता है, मैंने CDI भी डाल चुके हुए थे। ये देखिए CDI ये। तो इसमें जो प्रॉब्लम था फट फुट करने का प्रॉब्लम ये था कि इसका जो CDI था, जो इसका कंपनी का ओरिजिनल जो CDI इसमें लगता है, अगर वो डालेंगे तो बराबर मैच होता है, अगर दूसरा कोई आधार डालेंगे तो मैच नहीं होता है। आपको नंबर दिखा दे रहा हूँ, देखिए। कभी बाई चांस इससे प्रॉब्लम आपके पास आया तो इसको बहुत ईजी से सॉल्व कर सकते हो। CDI नंबर आपको दिखा रहा हूँ मैं। ये नंबर का मैंने डाला था। तो इसका जो वाइट कलर का देखिए इधर सॉकेट जो होता है, इसे वाइट कलर का देखो सॉकेट ये है, इसमें वाइट कलर सॉकेट बैठता है। इसका जो वायरिंग का सॉकेट होता है ओरिजिनल कंपनी का, ग्रे कलर अलग कलर रहता है, आपको भी दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। अभी ये जूना जो होता है मैंने निकाल चुका हूँ, ये देखिए आपको वापस दिखा दे रहा हूँ। आप ये देख लीजिए, आप दूसरा आपको दिखा रहा हूँ मैं इसमें। ये देखिए, इसका भी नंबर आप देख लीजिए। इसका जो मैचिंग नंबर यही मैच हुआ है ये नंबर का, ये देख लीजिए। ये नंबर डाल दिए तो बराबर परफेक्ट मैचिंग हो रहा है, बराबर स्टार्ट हो रहा है, गाड़ी में कुछ तकलीफ़ नहीं हो रहा, फटफुट भी नहीं हो रहा है। और इसका जो सॉकेट है देखिए, ये गाड़ी के अंदर समझ लो सब चीज़, अभी गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। अभी मैं कस्टमर को बोलूँ कि भाई इसको थोड़ा दिन, जैसे 4 दिन या 5 दिन या 10 दिन गाड़ी चला के यूज करके देखो, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है नहीं। अगर प्रॉब्लम 100% अगर सॉल्व हो चुका हुआ है, फिर ये वीडियो मैं आपको दिखा, जब गाड़ी हमारे पास नेक्स्ट आएगी तो उसका भी एक वीडियो बताऊंगा कि हमारे पास ये गाड़ी आ चुकी है। अब इसका वीडियो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ, क्योंकि काम अगर सक्सेस हुआ तभी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ, नहीं तो नहीं करता हूँ। अभी ये पूरा गाड़ी को कस्टमर दूंगा, कस्टमर गाड़ी यूज़ करेंगे, यूज़ करने के बाद जब बोलेंगे गाड़ी हमारी अच्छी है, कुछ गाड़ी अंदर प्रॉब्लम नहीं है, तब मैं ये वीडियो अपलोड करूँगा, नहीं तो वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ। अब ये पूरा मैं पैक कर दे रहा हूँ, कस्टमर के गाड़ी दे दूँगा, और कस्टमर यूज़ करके बताएंगे गाड़ी का कैसे प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है नहीं हुआ, वो कस्टमर बता सकते हैं। इस टाइम में तो गाड़ी के अंदर 100% सॉल्व हो चुका हुआ है। अभी कस्टमर चलाएँगे, उनको तसल्ली के लिए कि बराबर गाड़ी है कि नहीं है। अभी जो हिसाब से हम लोग चेक करते हो, हिसाब अभी बराबर समझ लो अच्छे से गाड़ी स्टार्ट भी हो रहा है, गाड़ी चल भी रही है, गाड़ी फटफुट भी नहीं कर रहा है। कभी भी आपके पास इससे आया तो आप वापस देख लीजिए। ये ब्राउन कलर का जो इसमें लगा हुआ है, ये कलर का आपको अगर सॉकेट एक कलर का समझ लो लगा है तो ज़्यादा करके आपको यही कलर डालना चाहिए। अगर एक कलर डालोगे तो हो सकता है मेरी गाड़ी के अंदर तो प्रॉब्लम हुआ है, कभी आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम हो सकता है, नहीं से तो नहीं बता सकता हूँ। ये गाड़ी में प्रॉब्लम हुआ था, तो मैंने ये चेंज करके वाइट वाला और मैंने ये वाला लगाया हूँ। अभी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका हुआ है। मैंने प्राइस बता दे रहा हूँ, क्योंकि कस्टमर ने लेके आए हुए कितने में लेके आए हुए मुझे वो नहीं पता है।
इसमें जो प्राइस लिखा हुआ है वो CDI का, ये इसका जो बॉक्स है जो बिरोक कंपनी का है, इसका प्राइस आपको दिखा दे रहा हूँ। नहीं हमारे पास कमेंट आता था तो बोलते हो CDI कितने का है। अभी का रेट ये है, समझ लो 2021, ये 8वां महीने का समझ लो मैं वीडियो बना रहा हूँ। अब इससे अगर आगे अगर इसका पैसा बढ़ता है तो मुझे नहीं मालूम, अभी का भाव यही है, देख लीजिए प्राइस। दोस्तों आप लोगों ने जो वीडियो हमारी ये देखी है, इसको बना के हमको बहुत टाइम हो गया हुआ है। गाड़ी जो है परफेक्ट गाड़ी चल रही है, गाड़ी के अंदर कुछ प्रॉब्लम नहीं है। और जो कस्टमर है, मैंने कॉल करके पूछा, बोलता हाँ सर हमारी गाड़ी बराबर चल रही है, गाड़ी में भी जो प्रॉब्लम था वो 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका हुआ है। अभी वीडियो मैं बना रहा हूँ 2022 तीसरा महीना 21 तारीख को वीडियो ये बन रही है। और इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाया था तो आप ये वीडियो के अंदर देख लीजिए, मैंने वीडियो में बताया हूँ, उसमें 2021 8वां महीने में मैंने वीडियो बनाया था। अभी सोच लिए इतना महीने में अभी तक गाड़ी के अंदर कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। अब ये वीडियो इस वीडियो आपने देखे होंगे, ऐसे प्रॉब्लम अगर आपके पास आया तो बहुत इजी से सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि इसमें बहुत जो होता है सामान, जो वायरिंग का बहुत पार्ट इसमें बदली हुआ है। कभी हमारे वीडियो से आपका जो पार्ट जितना सामान जो लगता है उससे आप बच सकते हो। थोड़ा जो सामान होता है CDI वो डाल के देख लेना चाहिए, जो ओरिजिनल कंपनी का आता है। कभी कभी कोई गाड़ी मैच हो जाता है, कोई गाड़ी में मैच नहीं होता है, कोई अदर जैसे लोकल कंपनी का रहता है CDI। तो